सो गाइस देख पा रही है कितनी सारे पानी हो गया। हेलो गाइस, फिर से एक नए ब्लॉग में आप सबका स्वागत करता हूं। तो इवनिंग के टाइम में मैं ब्लॉग कर रहा हूं ये ब्लॉग, और ये ब्लॉग में कुछ अलग ही होगा। आप लोग देख के भी शॉक हो जाएंगे क्योंकि अभी बहुत सारा पानी गिरा है। सो पानी गिरने की वजह से क्या हुआ मैं दिखा रहा हूँ आप लोगों को। सो गाइस देख पा रही है कितनी सारे पानी हो गया। तो देखिए पूरा पानी पानी है।